के फूलों का बदन इस तरह जो निकलोगी अच्छा आग लगी जाएगी गुलशन की शादुमानी में। कहना है लेके फूलों का बदन इस तरह जो निकलोगी आग लग जाएगी गुलशन की शादमानी में, तुझको देखेंगे ये भंवरे तो होश खो बैठेंगे, तमाम फूलों का रस है तेरी जवानी में, तमाम फूलों का रस है, फूलों का रस है तेरी जवानी में। जी फूलों का रस बता रहे हैं बिल्कुल, लेकिन कहना है कि जवानी चार दिन की है, जवानी के मजे ले लो। क्या बात है, ये जवानी में फूलों का रस बता रहे हैं, जवानी चार दिन की है, जवानी के मजे ले लो। इधर आओ, इधर आओ, आओ आओ, ये जवानी चार दिन की है, जवानी के मजे ले लो। इधर आओ मेरे दिल से, मेरे जज्बात से खेलो, और मजा क्या खाक आएगा बुढ़ापे में दिल लेने और देने का, जो लेना है अभी ले लो, जो देना है अभी दे दो। लेकिन मैं तो कह रही है जो लेना है, मुझे लेना तो नहीं है कोई चीज, न देना है नहीं, बस ये कहना है। क्या कहना है? मैं तो आया था रंगीन कहानी लेकर और तूने ठुकरा दिया जख्मों की निशानी देकर। कहना है मैं तो आया था रंगीन कहानी लेकर, तूने ठुकरा दिया जख्मों की निशानी देकर, और मैं तो गम लेके चला जाऊंगा मगर तू कहां जाएगी ये गद्दर जवानी लेकर। मेरी गद्दर जवानी बता, जवानी की बात चल रही, अभी कह रहे जवानी के चार दिन की जवानी है, चार जो चाहो वो कुछ ले लो, चार दिन की ही जवानी है, सब पे बुढ़ापा आना एक ना एक दिन, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। अभी तो जवानी है फिलहाल, बिल्कुल, लेकिन कहना है कि जुबां पे किस लिए तू प्यार का इजहार करता है, ये मेरी जवानी बता रहे हैं, गद्दर की गद्दर वाली जवानी बता रहे हैं कि जुबां पे तू किस लिए प्यार का इजहार करता है, मुझे मालूम है मुझ पे नजर का वार करता है, और तेरे जैसे घूमते हैं हजारों मेरी गलियों में पगले, क्यों अपनी मौत का सामान तैयार करता है, अपनी मौत का सामान, लेकिन मुझको सुना तू कहानी को मैं खरीदूंगा, ऐ मेरी गुलनाज मेरी आगरे की परी, मुझको सुना कहानी को मैं खरीदूंगा, बहारे हुस्न की रानी को मैं खरीदूंगा। कहना है मुझको सुना कहानी को मैं खरीदूंगा, बहारे हुस्न की रानी को मैं खरीदूंगा, मुझे बता अपने शबाब की कीमत, तुम्हारी मस्त जवानी को मैं खरीदूंगा। ये कह रहा है तुम्हारी मस्त जवानी को मैं खरीदूंगा, लेकिन मेरा इनसे कहना है कि हसरत तू मुझको पाने की दिल से निकाल दे। अरे वाह, हसरत तू मुझको पाने की दिल से निकाल दे, और ये चाहत का लव लेटर कहीं और डाल दे, मैं कोई नूर हूँ तू मुझे पा नहीं सकता, मैं चीज ही ऐसी हूँ जिसकी जमाना मिसाल दे, लेकिन मैं चीज ही ऐसी हूँ जिसकी जमाना मिसाल दे। लेकिन मेरा कहना है इनके गुरूर पर मुझे कुछ अशार याद आए, भाई दूधिया साहब, आई ना देख कर बोले ये सवरने वाले। शुक्रिया गुलना जी, बहुत बहुत शुक्रिया। शेर देखो, आई ना देख कर बोले ये सवरने वाले, अब तो बेमौत मरेंगे मुझ पे मरने वाले। कहना है आई ना देख कर बोले ये सवरने वाले, अब तो बेमौत मरेंगे मुझ पे मरने वाले, मैं तो अखलाक के हाथों ही बिका करता हूँ और होंगे तेरे बाजार में बिकने वाले। लेकिन कहना है मशवरा मेरा, तुम हुस्न की गलियों में न जाना,
अच्छा है मशवरा मेरा कि तुम हुस्न की गलियों में ना जाना, पकड़कर मैं तुम्हारे पाँव में जंजीर डाल दूंगी। अगर है जिंदगी प्यारी तो मुझसे दूर रह, वरना हसीनों की मैं मलका हूँ। मेरी मलका मेरे दिल की रानी है, मशवरा मेरा कि तुम हसीनों की गलियों में ना जाना, पकड़कर मैं तुम्हारे पाँव में जंजीर डाल दूंगी। है अगर जिंदगी प्यारी तो मुझसे दूर रहना, हसीनों की मैं मलका हूँ, कलेजा चीर डालूंगी। लेकिन ऐ गुलबदन, ऐ गुलबदन तू मुझको जो आंखें दिखाएगी, अच्छा सब नाज नखरे और अदा भूल जाएगी, और ऐसा मजा चखाऊंगा तन्हाई में तुझे, रातों को मेरे घर के ही चक्कर लगाएगी। ये कह रहा है कि रातों को मेरे घर के चक्कर लगाएगी। अच्छी बात है कि मोहब्बत के नादान में झाड़ी नहीं है, मोहब्बत के नादान में झाड़ी नहीं है। सुनते रहो पहले शेर। हाँ, शेर सुनो पहले। बोलो। हाँ, शेर सुनो, सुनाइए। मोहब्बत के मैदान में झाड़ी नहीं है, भयानक है मंजर पहाड़ी नहीं है, नहीं है। और तुझे इसलिए मैं लेकर कहां तक फिरूं, मेरा दिल कोई मालगाड़ी नहीं है। क्या बात है मेरी मोमबत्ती, बहुत बहुत शुक्रिया। मालगाड़ी के बेजान परिंदों पर हम वार नहीं करते, कह ले लो। बेजान परिंदों पर हम वार नहीं करते, इन सूखे हुए फूलों से हम प्यार नहीं करते। बेजान परिंदों पर हम वार नहीं करते, इन सूखे हुए फूलों से हम प्यार नहीं करते। अरे प्यार तो करते हैं लेकिन कैसे बताएं, हर एक से मोहब्बत का इजहार नहीं करते। मत करो। लेकिन दिल पर तू मेरे हुस्न की बिजली गिरा सके, दिल पर तू मेरे हुस्न की बिजली गिरा सके, और महफिल में इसलिए ही तू धज धज के आई है। कहना है कि दिल पर मेरे तू हुस्न की बिजली गिरा सके, और महफिल में इसलिए तू सज धज के आई है। और तुझको किसी भी हाल में डालूंगा मैं ना घास, क्योंकि हालांकि देखने में तू कातिल लुगाई है। नशा तुम्हारा किसी दिन मैं उतार डालूंगी। हेलो हेलो। के नशा तुम्हारा किसी दिन मैं उतार डालूंगी, और कलेजा काट के एक दिन अचार डालूंगी। ये बेहयाई दिखाना तुम अपने घर जाकर, दोबारा मेरी गली में आए तो मार डालूंगी। ये कह रही है दोबारा इनकी गली में आए तो मार डालेंगी। लेकिन ये जो दुल्हनिया शिकार करे बैठी है, मारने की बात कर रही थी भाई, ये मार डालेंगे। ये जो दुल्हनिया शिकार करे बैठी है, जाने किसका शिकार करे बैठी है, इसके होठों की लाली बता रही है, अभी अभी ये कोई मुर्गा हलाल करे बैठी है। शुक्रिया भैया दूधिया साहब। ये कह रही थी कि मार डालूंगी जी। भाई कह लेने दो यार, शबे गम अभी मुझसे वाकिफ नहीं तू। अच्छा शबे गम अभी मुझसे वाकिफ नहीं तू, और गुजर जा सितम की रिवायत लेकर, और बड़ा सख्त जाऊं नहीं मरने वाला, मरा तो मरूंगा तुझे साथ लेकर। के भूल शायद बहुत बड़ी कर ली हमने, दुनिया से दोस्ती कर ली, और तुम मोहब्बत को खेल समझते हो, हमने बर्बाद जिंदगी कर ली। लेकिन तुझे प्यार का शौकीन बना दूंगा। अच्छा। ए मेरी गुलनाज, कहना है तुझे प्यार का शौकीन बना दूंगा, सजाकर तुझे हसीन बना दूंगा, सभी चाहेंगे चखना स्वाद को तेरे, तुझे इतना नमकीन बना दूंगा। ये तो नमकीन शुक्रिया की बात कर रहे हैं। अरे यार जवानी और स्वाद की बात, ये टेस्ट की बात हो रही है, कोई गलत बात नहीं है। लेकिन सुनिएगा, ये नमकीन और मीठे की बात कर रहे हैं तो मैं भी कुछ याद आ रहा है। बिल्कुल याद करो। कि जो मिठाई कीमती थी वो खटाई हो गई, जो मिठाई कीमती थी वो खटाई हो गई, और बचपन के दोस्त से मेरी लड़ाई हो गई और वो, हेलो इधर देखो, बोलो। जो मिठाई कीमती थी वो खटाई हो गई,
बचपन के दोस्त से मेरी लड़ाई हो गई। शुक्रिया, वो जो मेरा कल ख्वाब था उसने फोन पर ये कहा, अरे भूल जाओ मुझको, अब मेरी सगाई हो गई। लेकिन वक्त काटो ना आना कहानी में, बिल्कुल नया शार दे रहा हूं, वक्त काटो ना आना कहानी में, दिल ना तोड़ो भरी जवानी में। गुलनाज बोलिए। वक्त काटो ना आना कहानी में, दिल ना तोड़ो भरी जवानी में, तुमको देखा सदा है हसरत से, दे दो चुम्मा सनम निशानी में। क्या बात है, चुम्मे बड़े देखो, नाम देखो, देखो ये कितना कूद रहे हैं चुम्मे के नाम से। लेकिन चाय की प्याली हो उसमें हल्की सी मिठास हो, चाय की प्याली हो उसमें हल्की सी मिठास हो, और इससे ज्यादा तुझे क्या मिल जाएगा। चल अपने होठों को मेरे होठों के ऊपर रख दे, चाय से ज्यादा मजा मिल जाएगा। क्या बात है। लेकिन लेकिन तेरे दिल को झिझोड़ सकता हूँ दिलबर जी, फिर तुम अपने उसमें आ गए। चाहे मरोड़ सकता हूँ, कहना कि तेरे दिल को झिझोड़ नहीं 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 मैं गलत गाती नहीं हूँ। ये दिलबर भाई है भाई, गलत नहीं है, प्यार का शेर है, प्यार का शेर है। सुन लो देवर क्या कह रहे हैं तुम्हारे, तुम तो गलत समझ रही हो उसे। कहना कि तेरे दिल को मरोड़ सकता हूँ, झिझोड़ सकता हूँ, तेरी बाहें मरोड़ सकता हूँ, और होठ तेरे ये रस मलाई से बच के रहना निचोड़ सकता हूँ। कहना है कि इश्क का गम जो सहने की ताकत नहीं, इश्क का गम जो सहने की ताकत नहीं, तो अमल मेरी बातों पे कर जाइए। अच्छा दिलबर जी, इस तरह रोने धोने से क्या फायदा, जहर खा लीजिए और खाके मर जाइए। लेकिन जहर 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 खा लीजिए। लेकिन इश्क में हसीनों के जहर खा नहीं सकते, इश्क में हसीनों के जहर खा नहीं सकते। अच्छा। और हम तेरी झूठी बातों में कभी आ नहीं सकते, और जब से रोग लग गया हमें डायबिटीज का, सामने है रसगुल्ला मगर खा नहीं सकते, सामने है रसगुल्ला खा नहीं सकते है। इसीलिए मैं मतला दे रहा हूं तुम्हें, कहना है क्या, कहना है मन चली ये नागन है, बिल्कुल नहीं है ये, बिल्कुल समझ लो। अब से करीब 20 साल पहले, क्या नाम है उनका चचा का, मोहम्मद चचा, उन्हें मालूम है। आज मैंने मोहम्मद अहमद चचा खा साहब हबीबुल्ला खदीरा इनका नाम है, लेकिन मैं तवज्जो चाहता हूं, क्या कहना है। वो भी कह रहे थे मंचल कहना है, मंचली ये नागन है, मंचली ये नागन है, दिल जला सफेरा है, साना हो जाए। गुलनाथ जी बाग में अंधेरा